बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यह चाइना 100 सीसी बाइक हमने किया है इसका इंजन। तो इंजन जब फिट हो जाता है तो गाड़ी हीटअप ज़्यादा होती है। वो क्यों होती है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। यह जी ISH मलेशिया के रिंग 5 रिंग होते हैं, 2 हेल्पर, एक ऑयल रिंग, एक एग्जॉस्ट एंड अपर। एक पेट्रोल को खींचता है, हवा को बाहर निकालता है सिलेंसर की साइड से। यह है जी वर्नियर गेज, जो हमने रिंग को चेक करना है सिलेंडर के अंदर फिट करके। ये फुल बारीक रिंग को चेक करने के लिए गेज। तो एक रिंग हमने अंदर चेक करना है, फिर आपको इसकी बताएंगे सेटिंग। तो ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो ये सेटिंग सही है या ख़राब। तो हमने पहले एग्जॉस्ट वाला चेक किया, फिर हमने करना है अपर। इस तरह से चेक करके हम खुद ही देख रहे हैं, फिर आपको चेक करवाएंगे। यह जी एग्जॉस्ट वाला रिंग सबसे आगे वाला वाइट कलर का रिंग होता है। ये देखिए सिलेंडर स्लीप के अंदर रिंग को रख के पिस्टन को हल्का से दबा के, ये देखे इतना गैप होना चाहिए। ज़्यादा होगा तो गाड़ी धुआं मारेगी। अगर ये रिंग इसके अंदर गैप नहीं होगा तो गाड़ी हीटअप ज़्यादा होगी, यानी कि रगड़ लगेगी स्लीप को। ये स्लीप जल्दी डैमेज हो जाती है और रिंग जल्दी रगड़ लग जाती है उनको। तो जहाँ पे साल चलने वाला होता है वहाँ पे 6 महीने 2 महीनों में धुआं मारना शुरू हो जाता है, क्योंकि रिंग रगड़ लगने की वजह से ख़त्म हो जाते हैं। तो इस वजह से हीटअप भी बाइक ज़्यादा से ज़्यादा होती है। अक्सर शिकायत गर्म होने की वजह से आती है कि गाड़ी गर्म हो रही है। तो जी हमने इसको लॉक फिट कर देना है पेचकस की मदद से। लॉक इस तरह से फिट करना है ताकि पिन आप लगाएं तो टॉप, जो फ्रंट साइड पे टॉप लिखा होता है वो ऊपर होना चाहिए। टॉप को आपने नीचे नहीं रखना, यानी कि पिस्टन सही नहीं लगता। तो वालों की जगह भी बनी हुई होती है। तो इसकी जी पिन हम ISH मलेशिया कंपनी का सामान डालते हैं, कभी कभी जेन्युइन देते हैं कस्टमर के हिसाब से। यह जी जाली वाला रिंग, जाली वाले रिंग को सही से आपने बिठाना है। इसको हमने रखना है टॉप पे। पहले भी हमने वीडियो CG125 और CD70 के रिंग के हवाले से हमने वीडियो अपलोड की हुई है। तो हल्का सा रिंग टेढ़ा हो तो इसको आपने सीधा कर लेना है। थोड़ा सा डैमेज है, ये देखिए ऊपर बैठ रहे हैं, तो इसको हल्का हल्का इसका दबाएंगे तो ये सीधा हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं कि हमने इसको टॉप पे रखना है। पिल हेल्पर रखना है ये इस कोने पे, और दूसरा हेल्पर उसके ऑपोजिट रखना है। ये देखिए, और इसको इस कोने पे अपर, ये है अपर सिलेंसर वाली साइड, और ये है एग्जॉस्ट। ऊपर से आप निशान लगाएं तो X बनना चाहिए। पहले हमने वीडियो अपलोड की हुई है CG125 चाइना बाइक की,
तो हमने निशान लगा के दिए हैं, वो आप जाके विज़िट कर सकते हैं। हमने ये वीडियो इसलिए बनाई है, अक्सर भाई सवाल करते हैं गाड़ी इंजन करने के बाद गाड़ी हीटअप होती है। ये देखिए जी, रिंग फिट करके आपने पेट्रोल के साथ इसको अच्छी तरह से धोना है, ताकि जो हमारे हाथ में मट्टी वगैरह लगी हो वो वहाँ से उतर जाए, तो रिंग आसानी से फिट हो जाएगा। अगर रेत या मट्टी लगी होगी, रिंग सही से नहीं बैठेंगे या स्लिप को ख़राब कर सकते हैं। तो इस तरह से आपने पिस्टन को फिट कर देना है और उसको लॉक भी लगा देना है। लॉक लगाने के बाद आपने लाजमी चेक कर लेना है कि लॉक सही से बैठा है कि नहीं बैठा। लॉक कभी कभी क्या होता है, नहीं बैठता, तो पिस्टन पिन बाहर निकलती है और स्लिप को ख़त्म कर देती है। ये लॉक लग चुका है, अब लगाएंगे इसका सिलेंडर। ऑयल लगा के सिलेंडर को ऑयल लगाना है और पिस्टन को भी ऑयल लगाना है। अच्छे तरीके से आपने साफ़ कर लेना है ताकि कोई परेशानी आपको ना आए। ऑयल लगाने के बाद इसको फिट कर देना है। ये आप देख सकते हैं 97 सीसी का सिलेंडर है, 100 सीसी बाइक यूनाइटेड। इसको पिस्टन लगा है JN5 100 सीसी। देखिए, पिस्टन को 2 उंगलियों की मदद से पकड़ लेना है और इस तरह से आपने इसको फिट कर देना है, कुछ इस तरह से हिलाते हुए। अगर हिलाते हुए फिट नहीं करेंगे, ऐसे ही दबाएंगे तो रिंग टेढ़े हो जाते हैं, सिलेंडर स्लिप भी टूट सकती है। तो ये सिलेंडर हमने लगा दिया। अब रोलर लगाएंगे और रोलर वाला बोल्ट। ये आप देख सकते हैं कि हमने किस तरह से फिट किया है। हमने किया इसका पूरा इंजन मुकम्मल। इसका जो नंबरों वाला पीस था वो टूटा हुआ था, जहाँ पे स्टड फिट होता है फ्रेम के साथ, इंजन हिलता था। तो हमने इसके क्लच प्लेट, रिंग, पिस्टन, बाल, गेट, टाइमिंग चैन, रोलर, हर चीज़ A to Z कंप्लीट हमने किया। ये आप देख सकते हैं, पिस्टन टॉप पर होना चाहिए, पीछे नहीं होना चाहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।